आपके पास भी है ऐसी कोई गाड़ी जो कि आपके गराज में पड़ रही है, या फिर आपने पार्किंग में लगा के छोड़ दिया है, या फिर रोड के किनारे कहीं पे सड़ रहे हैं, या फिर आपने किसी को दे दिया है, सिर्फ आपके पास बॉडी बचा हुआ है उस बाइक का, तो आप उस बाइक को नए जैसा बना सकते हैं। कमाल का मॉडिफिकेशन यहाँ होता है, वो भी बहुत ही सस्ते में। 15 से 20 हज़ार रुपये लगा कर आप अपने बाइक को, सड़े हुए बाइक को लाइक ए न्यू बाइक बना सकते हैं। मार्केट में चलाओ, उसे आप बुलेट में मॉडिफाई कराओ, KTM में मॉडिफाई कराओ, हार्ले डेविडसन में मॉडिफाई कराओ, हायाबुसा में मॉडिफाई कराओ। आप आसानी से अपने किसी भी बाइक को, स्प्लेंडर को आप अपने बुलेट में ट्रांसफ़र कर सकते हो, मॉडिफाई करा सकते हो। कमाल का डील होने वाला, बहुत ही ज़बरदस्त। वीडियो में ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए मैं आपको अभी चल के दिखाता हूँ एक ऐसा बाइक जो कि पहले सड़क किनारे सड़ा हुआ था, रखा हुआ था कहीं भी, किसी ने ध्यान नहीं दिया, बट किसी आदमी ने वहाँ से ख़रीदा और उसे कर लिया मॉडिफाइड। अब जो वो दिखता है ना, उसका नाम है शार्क। दिखने में भी शार्क है, ख़तरनाक किलर लुक है भाई। चलो मैं आपको दिखाता हूँ बिना बकचोदी के, चलो देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते। मैं सुहेल फिर से आज की इस वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज मैं फिर से पहुंच चुका हूं रेडियो भाई, जहां पे बाइक मॉडिफिकेशन का काम बहुत ही अच्छे से होता है। मैंने पिछले वीडियो में आपको दिखाया है कि यहां पे कौन कौन से बाइक किस कैटेगरी में मॉडिफाई होते हैं। काफ़ी कमाल है, यहाँ पे एसेसरीज भी सारे मिलते हैं। आज जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ बाइक, वो है बुलेट, जो कि अपने आप में काफ़ी खास है। स्वैग जिसको बोलते हैं, जो लोग बुलेट चलना पसंद करते हैं उन्हें तो बोलने की जरूरत ही नहीं है। बुलेट को मॉडिफाई भी करवाते हैं, चाहे उसमें जितने पैसे खर्च हो। बट आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि बजट में आप बुलेट कैसे मॉडिफाई कराते हैं। मेरे पीछे एक शेर खड़ा है, कुत्ता नहीं शेर खड़ा है, जो कि अपने आप में काफ़ी खास है। मॉडिफाइड बुलेट है, जो कि बुलेट था पहले, अब मॉडिफाई होकर पता नहीं क्या बन गया। काफ़ी खतरनाक लुक है। एक झलक बुलेट के नाम। मैंने अभी दर्शकों को बताया कि ये पहले बुलेट था, ठीक है। अब ये बना क्या है, जो आपने मॉडिफिकेशन किया है, इस पे काम करा है। तो दोस्तों क्या आपको लगा जब आपको मेरे भाई ने बताया कि बुलेट था? क्या आपके दिमाग में थोड़ा सा शौक लगा कि हाँ ये बुलेट था? तो हमारा काम बस वही है कि यार जब लोग देखें कि यार लोगों को विश्वास ही ना हो कि हम कुछ चमत्कार कर दें, कुछ बढ़िया कर दें उस बाइक में, कि और लोगों को लगे कि यार व्हाट इट वाज, कि यार ये क्या कर दिया गया था। क्या अब क्या हो गया? एक बार बुलेट तो आपने देख ही लिया, अब बताइए कि क्या क्या। मैं आपको प्रेजेंट करता हूँ हमारी बाइक, जिसको हम बोलते हैं शार्क नाम रखा है हमने इस बाइक का, समुद्री जीव। तो शार्क का लुक हमने इस पे कंप्लीट दिया हुआ है। यहाँ पे दिख रहा है आपको, आप देख सकते हैं। जैसे हमने आगे का इसका पूरा सेटअप इसका लगाया हुआ है। आगे हमने टी लगाया है, हेडलाइट लगाया है। ये छोटा सा स्लीक सा, कितना प्यारा सा हमने इसमें डिजिटल स्पीडोमीटर लगाया हुआ है, जो कि अभी मैं आपको थोड़ा चालू करके भी दिखाऊंगा। ठीक है, आप देखिए कैसे हमने इसमें नंबर प्लेट, इंडिकेटर्स और ये इंडिकेटर आपको मिल जाएगा बाहर से भी, जो लेना चाहते हैं। ठीक है, जो लेना चाहते हैं वो हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, हम उनको ये जो है प्रोवाइड करवाएंगे। पार्सल भी कर सकते हैं, ऑर्डर देते हैं, केवल हमें ऑर्डर देना है और हम आपको उनको शिप कर देंगे। आप देख रहे हैं कि किस तरह से हमने यूनिक पेंट किया हुआ है। ये जो आप पेंट देख रहे हो, ये रहता है आपके जनरली टैंक पे इस तरह का पेंट रहता है, जो आर्मी टैंक रहते हैं उस तरह का ये डिज़ाइन है, वहाँ से इंस्पायर्ड डिज़ाइन है। आप देख रहे हो किस तरह से ये हमने कवर इस पे लगाया हुआ है, जो ये साइड कवर है हमने इस पे लगाया है। इसकी इंजन को कैप, इसको हम, हाँ ये मेटल है और हम इसको कार्बोरेटर कैप्स बोलते हैं, जो कि काम करता है इसको एयर कट करने का। देख रहे हैं आप हमने कैसे सीट, कस्टम सीट बनाया हुआ है। इस सीट में जो एक इसकी बहुत ही खूबी है वो ये देखिए, हमने कैसे इसमें एक स्ट्रीक सा ये लगाया हुआ है, जो बहुत बढ़िया लुक इसको दे रहा है। साइड इसमें नंबर प्लेट लगाया हुआ है। मैंने पिछले वीडियो में दिखाया था हार्ले डेविडसन, बाकी और भी जो बुलेट्स हैं सब में आपको साइड प्लेट मिलेंगे। ठीक है, आप चाहते हैं जहाँ भी लगवाना वो लगा सकते हैं। बाकी जो पीछे का यहाँ पे दिख रहा होगा बैक लाइट, ये आपने शायद देखा ही नहीं होगा, हार्ले डेविडसन में देखा होगा, मैंने पिछले वीडियो में दिखाया था एक वीडियो में। सर इसके बारे में कुछ बताएं। देखिए मैं आपको ये सबको चालू करके दिखाऊंगा अभी। और ये जो बैकलाइट है, ये जो आप देख रहे हैं, ये वाटरप्रूफ है। ये लाइट वाटरप्रूफ है, इसमें पानी जाए इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती है ऐसी। और आप देख रहे हो इसको पूरा फैब्रिकेटेड करके यहाँ पे इसका स्पेस बनाया हुआ है और ये लाइट लगाई हुई है, तो ये इसका एक लुक दिया हुआ है जिसको हम DRL लाइट बोलते हैं। ये डिजिटल मीटर इसमें फिट किया हुआ है। आप देख सकते हो कैसे हमने इसमें ये डिजिटल मीटर लगाया हुआ है। ये डिजिटल मीटर फॉर सेल भी अवेलेबल होता है हमारे पास। आप चाहें अपनी बाइक में लगाने के लिए कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। दिस कैन बी फिटेड इन एनी बाइक फॉर दैट मैटर। बिल्कुल, बुलेट में जो देखने को मिलेगी वो सारी चीज़ हमारी वेबसाइट पे अवेलेबल है। सर ये क्या है? ये दो देखिए, ये एक शार्क है और शार्क को काफ़ी ज़रूरत होती है खून पीने की, तो दो चाहिए उसको। सुनाना चाहूँगा इस एग्जॉस्ट की साउंड। ओके, सुनाइए जरा।
एग्जॉस्ट तो सुनने वाला है सर। जिधर से अगर ये बुलेट क्रॉस करे ना, जिस गली से, उस गली में लोग बोलेंगे कि क्रॉस हुआ क्या, हार्ले पता नहीं क्या क्या। सोहेल भाई, अभी मैं इस बाइक को लेके कुछ टाइम के लिए ट्रायल लेने गया था, तो एटलीस्ट नहीं तो ज़्यादा नहीं तो कम से कम 4 जने ऐसे थे जिन्होंने मुझे रोक के पूछा कि यार ये कौन सा नया मॉडल आया है। तो जब वो लोग मेरे से पूछ रहे थे, जब मेरा सीना था वो ऐसे चौड़ा हो जाता है। लेकिन जब आप इस तरह की बाइक लेके सड़क पे चलते हैं और आपसे रोज़ रेगुलर बेस पे लोग ऐसे पूछेंगे यार ये बाइक कहाँ से लाए, ये कहाँ से आपने बनवाया है, यार ये बहुत अच्छी लग रही है, कौन सा मॉडल है, देन यू फील प्राइड। तब आपको लगता है कि यार पैसा कहीं अच्छी जगह लगाया है, कुछ अच्छा यूटिलाइज किया उस पैसे को। 2 घंटे सफर करके यहाँ पहुंचा हूँ, ओखला से तिलक नगर। काफी धूप है सोहेल भाई, जैसा जून में इतनी धूप में सर। सोहेल भाई, जैसा मैंने आपको पहले वीडियो में बताया था कि यार आप बहुत मेहनत करते हो, हेड्स ऑफ है आपकी इतनी मेहनत पे। और अगर आप अपने व्यूअर्स के लिए इतना कुछ करते हो तो व्यूअर्स आप प्लीज एटलीस्ट एक सब्सक्राइब बटन दबाना ना भूलें। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक तो बनता है, लाइक कर दें। बहुत अच्छा लगता है, मेरा मेहनत बहुत पसंद आता है तो सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन दबा देना ताकि अगला जो भी वीडियो मैं बनाऊँ आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाए। आई होप कि ये बुलेट आपको देखने में मज़ा आएगा बहुत ही। मैं एक बार ड्राइव लूँगा इसका, जो कि एक्साइटेड हूँ काफ़ी। बुलेट तो सबको पसंद होता है यार, जो भी 20 साल से आसपास जो भी है। और एज पता नहीं आगे कहाँ तक है, बट वाह काफ़ी कंफर्टेबल बाइक होता है, काफ़ी लाजवाब, काफ़ी धांसू लुक देता है ये। ठीक है, मैं एक टेस्ट ड्राइव ले लूँ सर। ठीक है, बहुत मजा आया सर आपके साथ। और नेक्स्ट जो भी होगा काम उनके साथ मैं जरूर वीडियो शेयर करूँगा। जो डिस्क्रिप्शन नंबर है, वेबसाइट है, एक बार विजिट करें, कॉन्टैक्ट करें, कोई भी रिक्वायरमेंट हो, है ना सर, कुछ भी इंक्वायरी हो। ओके सर, तक मिलते हैं नेक्स्ट अच्छे से ब्लॉग के साथ, वीडियो के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें। मयूर भाई को देते हैं विदा और चलते हैं हम भी अपने घर। तब तक बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखें, बाय। All around my room, my world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee?